ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون محترم بھائیو, یہ آیت کریمہ انسانی نفسیات کے اعتبار سے ہمیں نصیحت کرتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سناتی ہے. ہم لوگ تجارت کو پسند کرتے ہیں کہ تجارت سے ترقی ہوتی ہے, انسان کو کئی گنا فائدہ ملتا ہے, ایک 70 اور بھی زیادہ 700-700,000 مل جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی انسان کی ذہنیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخاطب فرمایا اور ارشاد فرمایا, ایمان والوں کیا میں تمہیں بتاؤں ایسی تجارت جو تمہیں دردناک عذاب سے بچائے. تجارت بھی ہے کہ بہت ملے گا اور تمہیں پریشانی سے نجات ملے گی, آخرت کے عذاب سے تم بچ جاؤ گے اس تجارت کو کر کے اور کامیاب ہو جاؤ گے. کیونکہ کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا قرار دی ہے, فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تمہیں تمہارے عمل کا اجر تو قیامت کے دن ملے گا پورا پورا, اور جو آگ سے جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. اور دنیا کی زندگی, دنیا کی زیست, یہ تو دھوکے کا سامان ہے. دنیا دھوکے میں مبتلا رکھتی ہے انسان کو, دنیا کی زندگی اور یہاں کا ساز و سامان یہ انسان کو دھوکے میں مبتلا رکھتا ہے. فرمایا کہ وہ تجارت کرو کہ جس سے تمہیں کئی گنا فائدہ ملے اور تم عذاب سے بچ جاؤ. وہ کیا ہے, تؤمنون باللہ ورسولہ, تم اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھو اور اس کے رسول پر. وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم, اور اللہ کے راستے میں تم جہاد کرو اپنے مال اور اپنی جان کے ذریعے. اللہ کے راستے میں اپنی جان اور مال کھپاؤ اور اس کو لگا دو اور فکر نہ کرو, اپنی جان بھی کام آ جائے تو بھی فکر نہ کرو کہ اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے اور اللہ کے دین کی کوشش کی کسی بھی نوعیت کے لیے اگر ہماری جان بھی کام آ جائے تو یہ سستا سودا ہے. مرنے پہ اپنے مت جا سالک طلب میں اس کی, مرنے پہ اپنے مت جا سالک طلب میں اس کی, گو سر کو کھو رہے گا پر اس کو پا رہے گا. مرنے کی فکر نہ کرو, اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی میں اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے مرنے سے نہ ڈرو. اگر اپنا سر چلا جائے گا تو کیا ہوا, اللہ تعالیٰ کی رضا تو مل جائے گی. گو سر کو کھو رہے گا پر اس کو پا رہے گا. اے دل تمام نفع ہے سودائے عشق میں, اے دل تمام نفع ہے سودائے عشق میں, ایک جان کا زیاں ہے سو ایسا زیاں نہیں. فائدہ ہی فائدہ ہے اللہ تعالیٰ سے محبت میں, فائدہ ہی فائدہ ہے. اگر ایک جان چلی جاتی ہے تو یہ کوئی نقصان نہیں ہے,
क्योंकि ये जान भी अगर चली जाएगी तो अल्लाह ताला फिर दे देगा, और फिर देगा तो फिर हमेशा हमेश के लिए देगा, और लज्जत के साथ देगा और सेहत के साथ देगा। अभी तो जो ज़िंदगी मिली है, जो जान मिली है, वो परेशानियों के साथ है, और अगर ये अल्लाह के लिए चली गई तो फिर लौटा देगा अल्लाह तबारक व ताला। तो कितना सस्ता सौदा है। तो फरमाया, अल्लाह के दीन को सरबुलंद करने के लिए अपनी जान लगा दो, अपना माल लगा दो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो, समझते हो, तो इस पर अमल करो। यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। वयुदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और तुम्हें दाखिल फरमाएगा ऐसी जन्नतों में जिनके नीचे से नहरें बहती होंगी। व मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नात अदन, और तुम्हें बेहतरीन अल्लाह तबारक व ताला घर देगा। तो अल्लाह तबारक व ताला ये हकीकी कामयाबी का रास्ता तुम्हें बता रहा है, और फिर दुनिया में भी अल्लाह तबारक व ताला इसके ज़रिए से तुम्हें तरक्की अता फरमाएगा। व उखरा तुहिब्बूनहा नसरुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, और दूसरी चीज़ भी तुम्हें देगा जिससे तुम मोहब्बत करते हो कि नुसरत मिल जाएगी, फतह मिल जाएगी। कि आज देखिए मुसलमान जलील हैं, खार हैं, और वो मغلوب हैं, कमज़ोर हैं। अल्लाह ताला वादा फरमा रहा है, अगर तुम दीन की मदद करोगे, दीन के लिए मेहनत करोगे, और अल्लाह तबारक व ताला के दीन में अपनी जान और माल लगाओगे, तो ये भी अल्लाह तबारक व ताला आखिरत की असल कामयाबी का रास्ता है ये। लेकिन एक फौरी अल्लाह तबारक व ताला इनाम ये भी देगा कि नसरुम मिन अल्लाही व फतहुन करीब, अल्लाह की तरफ से नुसरत मिलेगी और फतह करीब मिलेगी। व बशिरिल मुमिनीन, और मोमिनों को बिशारत दे दीजिए आप। हर तरह की कामयाबी की बशारत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसार अल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह के मददगार बन जाओ। इसी के बाद अल्लाह के मददगार बन जाओ। अल्लाह ताला अपनी मदद करार दे रहा है। अल्लाह की मदद कौन कर सकता है, और अल्लाह को किसकी मदद की ज़रूरत है। लेकिन बस ये अल्लाह का फ़ज़ल है और करम है, और अल्लाह ताला की अपने बंदे से मोहब्बत है कि बंदे का अल्लाह के दीन के लिए लग जाने को अल्लाह ताला कह रहा है तुम अल्लाह के मददगार हो, अल्लाह के मददगार बन जाओ। जैसा कि ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन अंसारी इलल्लाह, कि कौन है जो मेरी मदद करे अल्लाह के दीन के लिए। तो कमा قال الحواریون نحن انصار اللہ, उनके जो जानिसार सहाबा थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, उन्होंने कहा हम अल्लाह के लिए तैयार हैं, अल्लाह की मदद के लिए तैयार हैं, अल्लाह के दीन की मदद के लिए तैयार हैं। तो अल्लाह कुछ लोग उनके ऊपर ईमान लाए और दूसरे लोगों ने कुफ्र किया, तो हमने ईमान वालों को गलबा अता फरमाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर जो ईमान लाए और अल्लाह के दीन को गालिब करने के लिए उठ खड़े हुए, उनको अल्लाह तबारक व ताला ने मदद अता फरमाई। तो ये बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाई है कि जो दीन का काम करेंगे वो गालिब रहेंगे और वो अपनी शान के साथ रहेंगे। ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक़ ला यदुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम हत्ता यातिय अम्रुल्लाहि वहुम कज़ालिक, कि मेरी उम्मत का एक गिरोह वो हक़ पर कायम रहे, चाहे कैसी ही हालत हो जाए, अबतर हालत पूरी दुनिया में, चाहे कितना ही फसाद हो, बिगाड़ हो, जुल्म हो, बेईमानी हो, लेकिन मेरी उम्मत का एक गिरोह ऐसा रहेगा। एक गिरोह में ज़रूरी नहीं है कि एक ही जगह में हो। जैसे आप कहें कि साहब हमारी जमात ही वो गिरोह है जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ज़रूरी नहीं है। जो भी सही दीन पर कायम है वो इस गिरोह में शामिल है। वो शाम के भी हो सकते हैं, वो हिंदुस्तान के भी हो सकते हैं, वो अरब के भी हो सकते हैं, वो चीन के भी हो सकते हैं। ये उसका तफावत, जगह का तफावत, जगह का दूर होना, ये उस गिरोह को अलग नहीं करता है। वो सब उस गिरोह में शामिल है जो भी सही दीन के ऊपर कायम रहे, और चाहे उनका किसी भी मसलक से ताल्लुक़ हो, चाहे किसी भी जो दुनियावी निस्बत है उनकी निस्बत भी बदल जाए, कि कोई अपने आप को शाफ़ी कहे, कोई हनफी कहे, कोई हम्बली कहे, कोई किसी दूसरी जमात का कहे, लेकिन वो सही दीन पर कायम है तो अहले हक़ पर है वो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत का एक गिरोह हक़ पर कायम रहेगा। अब दो यहाँ के हैं, इस महल्ले के दो हो सकते हैं, दो उस महल्ले के हो सकते हैं, वो सब मिलके ये गिरोह हैं जो अल्लाह के रसूल ने जो बिशारत दी है वो सब इस गिरोह में शामिल हैं। बस
हम हक पर कायम रहें, तो उनके लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो अपनी शान के साथ कायम रहेंगे और कोई उनका ज़रर नहीं कर पाएगा, कोई नुकसान कोई बाल भी का नहीं कर पाएगा, चाहे उनकी मदद करे या ना करे, चाहे पूरी दुनिया उनके ख़िलाफ़ हो जाए तो भी वो अपनी शान पर अपनी आन पर कायम रहेंगे, दीन को नहीं छोड़ेंगे। ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम हत्ता यातिय अमरुल्लाह, और क़यामत तक वो कायम रहेगा गिरोह, इसी के साथ वो अपने दीन से दस्तबरदार नहीं होगा चाहे हालात कैसे हो जाएं। हालात की वजह से लोग अपना दीन ही छोड़ बैठते हैं, तो ऐसा नहीं है, हमें हालात का मुकाबला करने के लिए भी दीन ही को अपनाना है, दीन की मेहनत को बढ़ाना है और दीन की शान के साथ ज़िंदा रहना, यही हमारे लिए शान है। इस वक्त जो हम हालात का शिकार हैं, जो जुल्म का और ज़्यादती का हम शिकार हो रहे हैं, उससे निकलने का यही एक दीन है, यही रास्ता है कि हम अल्लाह ताला के दीन को अपना लें, उसको इख्तियार कर लें और अपनी ज़िंदगी इसी के लिए वक्फ कर दें। तो इसके लिए हमें तैयार होना चाहिए, अपनी ज़ात से तैयार होना चाहिए, अपने घर वालों को तैयार करना चाहिए कि हमारे घर दीन ही का माहौल रहे, अपने बच्चे वो दीन के मुजाहिद बने, दीन के सिपाही बने, उनकी तरबियत ऐसी करें हम कि वो इंशाअल्लाह ताला आगे चलकर वो हमारे लिए सदक़ा जारिया बने और वो अल्लाह के दीन के सिपाही बने, फिर उनकी औलाद नस्ल दर नस्ल, अगर आप अपने बच्चों को सही तालीम तरबियत दे गए, सही उनकी नशोनुमा कर गए, तो फिर इंशाल्लाह ये सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा आपका। और अगर गफलत की हमने और वो दीन से गाफिल रहे तो फिर नस्लों का नुकसान हो जाएगा, इसलिए हमें अपनी ज़ात से भी हमें दीन पर कायम रहना है और अपने अहलो याल सबको कायम रखना है और माहौल बनाना है, पूरा अपने अपनी बस्ती का माहौल बनाना है, अपने मोहल्ले का माहौल बना, अपने घर का माहौल बनाना है, पहले अपने ज़ात से, फिर अपने घर वालों से, फिर अपने पड़ोस से, इसका दायरा वसी से वसी तर करते चले जाएं। और नियत के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला अता फरमाता है, नियत में तो कोई पाबंदी नहीं है, नियत कर अगर नियत से भी कोई आदमी कोताही करे तो फिर इससे बड़ी कोताही क्या होगी। अल्लाह ताला जब देने के लिए तैयार है तो हमारी नियत करने से क्या नुकसान हो जाएगा, हम नियत कर लेंगे इंशाल्लाह करेंगे, फिर अल्लाह ताला करवाएगा, और अगर नहीं भी कर सकेंगे और नियत है सही नियत सच्ची नियत, धोखा देने के लिए नहीं कि हाँ नियत कर लो फिर जाएं या ना जाएं, ये नहीं, बल्कि दिल से नियत की फिर कोई रुकावट पेश आ गई तो भी अल्लाह तबारक व ताला सवाब अता फरमा देगा। तो हम नियत करें कि इंशाल्लाह हम दीन के लिए जिएंगे, दीन के लिए मरेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कुल इन्ना सलाती, ए नबी फरमाइए, नबी आप अपनी ज़ात से ऐलान कीजिए और यही ऐलान हर उम्मती करे कि इन्ना सलाती, मेरी नमाज व नुसुकी, मेरी कुर्बानी, मेरी इबादत, व महयाया व ममाती, मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, ला शरीक लह, इसका कोई शरीक नहीं है, व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, इसी का मुझे हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहला फरमा बरदार हूँ। हर मोमिन का रुआ रुआ ये ऐलान करें कि मेरा जीना, मेरा मरना, मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरा रात, मेरी रात, मेरा दिन सब अल्लाह तबारक व ताला के लिए, अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबी व अला आलिही।